अस्सलाम वालेकुम। ये जी प्राडो का अब एसी का काम चल रहा है। इसका हमने अंदर से डैशबोर्ड रिमूव किया था। एसी का अंदर से जो फ्रीज़र बॉक्स था वो सारा हमने क्लीन कर लिया था। अभी ये डोल एसी गाड़ी है, इसका रेयर एसी यूनिट हमने खोला हुआ है, वो रिकंडीशन हो रहा है और वो भी असेंबल होना है। और इसको हमने एसी का ये डोल एसी का रेयर एसी यूनिट खोलने से पहले हमने इसको प्रेशराइज करके यूनिट को चेक किया। तो इस वाले जो ये इस गाड़ी का अपना कंप्रेसर है जो गाड़ी में लगा हुआ था, तो ये कंप्रेसर का यहाँ से ये जो टॉप फिट होता है ये लीक था। तो हमने सबसे पहले इसका ये टॉप का जो एक रबर रिंग है, अहमद रबर रिंग तो लें, इसका जो रबर रिंग है वो हमने रिप्लेस किया ताकि इसकी सीलिंग हो और उसके बाद हम इसका कंप्रेसर का प्रेशर चेक कर सकें। और ये वो रिंग है जो इसके अंदर लगा हुआ था, जो इसका लीक था बिल्कुल हार्ड हुआ हुआ है। तो उसके बाद हमने इसको प्रेशर चेक किया इसका। तो आप ये देखें कि इसमें कोई प्रेशर नहीं है। और ये कंप्रेसर फिर हमने जो एसी के एक्सपर्ट्स हैं उनको भेजा कि वो इसके ऊपर क्या ओपिनियन देते हैं। तो उनका वही ओपिनियन आया जो हमारा ओपिनियन था कि ये कंप्रेसर बिल्कुल ख़त्म हुआ हुआ है। तो अब हमने एक काबली कंप्रेसर परचेज़ किया है और इसके अब हम आपको इसका दिखाते हैं कि इसका बिहेवियर क्या है। This is a good compressor. तो ये अब इसका हम ऊपर के ये टॉप इसके रिप्लेस करेंगे और हम इसका जो ये वाला सिस्टम है वो भी रिप्लेस करेंगे। ये ओल्ड कंप्रेसर का ये सिस्टम इधर लगेगा और ये वाला टॉप इधर लगेगा और ये वाला कंप्रेसर रेडियो के गाड़ी में फिट हो जाएगा और फिर हम बाकी इसके एसी की ट्रबल शूटिंग शुरू करेंगे। ओके जी, थैंक यू। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा व्यूअर्स, हम आपको इसमें एक और बात भी आज बताते जाएं। ये बाय द वे हमारे पास एक चीज़ चल रही थी तो हमने कहा कि इससे बाकी लोगों को भी हम फ़ायदा पहुंचाएं। अच्छा, ये वाला आप देखें कि ये कंप्रेसर, जैसे हमने अभी वीडियो शो की कि जिस कंप्रेसर में कंप्रेशन सही नहीं बन रहा गाड़ी का, जो कि फॉल्टी कंप्रेसर है, अब हम रिप्लेस कर रहे हैं इस कंप्रेसर के साथ, विच इज़ अ यूज्ड वन। ठीक है, तो हम ये आपको बताएंगे इस वीडियो में कि आपने कैसे पता करना है कि जो यूज्ड कंप्रेसर है वो अच्छा है या बुरा है। और ये एक चीज़ हमने बहुत पहले सीखी थी, आज से कोई 20-30 साल पुरानी बात मैं कर रहा हूँ। और उसका तरीका ये है कि आप ये देखेंगे तो इस हर कंप्रेसर की एक साइड होती है जो प्रेशर साइड होती है, जो कि इस कंप्रेसर की ये वाली प्रेशर साइड है। और जब हम इसके ऊपर ये ऐसे कनेक्ट कर देते हैं तो ये दिस साइड इज़ द प्रेशर साइड। ठीक है, और आप ये देखें कि ये वाला असल में हमने इस वाले से उतारा हुआ है। दिस इज़ द न्यू सेकेंड हैंड कंप्रेसर दैट वी हैव बॉट। और इसमें आप देखेंगे कि जो प्रेशर साइड है, दिस इज़ ऑल क्लीन, इट इज़ नॉट ब्लैक। इसके अंदर कार्बन आपको इसमें नहीं नज़र आ रही। ये वाली आप देखेंगे ये बिल्कुल अंदर से साफ़ है, ये वाली जगह। ठीक है, ये वाली आप जगह देखेंगे तो ये भी साफ़ है। और ये जगह देखेंगे ये सारी इसकी प्रेशर साइड है, तो ये प्रेशर साइड भी आप अंदर देखें, इट इज़ क्लीन, देयर इज़ नो कार्बन। कार्बन होगी तो वो ब्लैक कलर की होगी जैसे इधर आ रही है। नाउ दिस इज़ अ वोर्न आउट कंप्रेसर। ठीक है, तो जो कंप्रेसर आपका ख़त्म होता है तो वो ख़त्म होने से पहले जब वो इंटरनल डिस्ट्रक्शन उसकी होती है तो वो अंदर से बर्न होके अपनी कार्बन बाहर निकाल देता है। और ये एक आपके पास इसका बेस्ट एग्जांपल है। अभी ये हमने इस कंप्रेसर से उतारा है और ये हमने इसके ऊपर फिट करना है, बट हमने इसको अंदर से अभी क्लीन कर दिया है। ये भी क्लीन हो गए और ये सारा क्लीन होके ये रेडी टू असेंबल है। अब हम ये इस पर फिट करने लगे। तो ये एक बात बाय दी वे एक नॉलेज वाली बात थी, तो हमने कहा ये भी अपने ऑडियंस के साथ शेयर करें।